बधिरों के लिए समाचार में आपका स्वागत है। मेरे साथ हैं रजनी कालरा। आइए करते हैं खबरों की शुरुआत। दिवाली पर ग्रीन पटाखों को चलाने के लिए दिल्ली सरकार सुप्रीम कोर्ट जाएगी। दिल्ली की मुख्यमंत्री रेखा गुप्ता ने इस बारे में बताया। उन्होंने कहा कि दिल्ली सरकार ग्रीन पटाखों के लिए सुप्रीम कोर्ट में लिखित में अपना पक्ष रखेगी। जनभागीदारी और सरकारी नियमों का पालन करते हुए प्रमाणित ग्रीन पटाखों के इस्तेमाल करने की अनुमति देने का अनुरोध करेगी। बॉलीवुड एक्ट्रेस शिल्पा शेट्टी की मुश्किलें कम होने का नाम नहीं ले रही हैं। 60 करोड़ के धोखाधड़ी मामले में वो पुलिस के रडार पर हैं। मुंबई पुलिस की आर्थिक अपराध शाखा ने शिल्पा शेट्टी से करीब 5 घंटे पूछताछ की है। पुलिस ने शिल्पा शेट्टी के घर पर पूछताछ की। वाराणसी में मस्जिदों में बज रहे लाउड स्पीकर को लेकर हिंदू संगठनों ने मोर्चा खोल दिया है। लाउड स्पीकरों को हटाने के लिए प्रशासन को 1 हफ्ते का अल्टीमेटम दिया गया है। हिंदू संगठन का कहना है कि अगर उनकी मांगें पूरी नहीं हुई तो वो शहर के हर घर पर बड़े बड़े स्पीकर लगाएंगे और दिन भर हनुमान चालीसा का पाठ करेंगे। इस दौरान ध्वनि प्रदूषण की जिम्मेदारी प्रशासन की होगी। अक्टूबर के पहले हफ्ते में कश्मीर और हिमाचल के कई इलाकों में सीजन की पहली बर्फबारी हुई। बर्फ ने पहाड़ों को सफेद चादर से ढक दिया, जिससे वहां का नजारा बेहद खूबसूरत नजर आया। पर्यटकों और स्थानीय लोगों के चेहरों पर अलग ही खुशी देखने को मिली। पहाड़ी इलाकों में बर्फबारी के साथ साथ निचले हिस्सों में हल्की बारिश और ठंडी हवाएं भी चल रही हैं। कैलिफोर्निया के सैक्रामेंटो शहर में उस वक्त अफरा तफरी मच गई जब अचानक एक चॉपर आग की लपटों से घिरकर हाईवे पर गिरा। हादसे में 3 लोग घायल हुए हैं। हेलीकॉप्टर ने बच्चों के अस्पताल से उड़ान भरी थी और अचानक हाईवे के बीच आकर गिर गया। यह मेडिकल सर्विस का हेलीकॉप्टर था। अब इसका हादसे का वीडियो तेजी से वायरल हो रहा है। और इसी के साथ बधिरों के लिए समाचार में अभी के लिए बस इतना ही। नमस्कार।